चेस्ट में अगर इस तरह गड्ढे पड़ रहे हैं तो एक्यूट ब्रोंकोलाइटिस या निमोनिया हो सकता है। नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र में जाके बच्चे का इलाज करवाना बहुत ज़रूरी होता है। हो सकता है इसको सीवियर निमोनिया या फिर डबल निमो जिसको आमतौर पर डबल निमोनिया बोलते हैं वो भी हो सकता है। भाप की ज़रूरत और ऑक्सीजन की भी ज़रूरत पड़ सकती है, इसलिए नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र में जाके बच्चे का इलाज प्रॉपर डॉक्टर की सलाह से करवाना सही होता है।